भाई भाई मेरा मोटरसाइकिल कुएं देख पिया। क्या मोटरसाइकिल कुएं में गिर गया? भाई आपको तो कुछ भी नहीं ना हुआ। किस कुएं में गिरा मोटरसाइकिल? चलो हमें भी दिखाओ। चलो आओ। हाँ भाई, आपकी किस कुएं में बाइक गिरी है? किधर है कुआं? हमें तो नहीं नजर आ रहा। भाई साहब चुप करें, क्यों हमें भी इमोशनल कर रहे हैं? आप बता देना आपकी किस कुएं में बाइक गिरी है, हम निकाल देते हैं। भाई आए वे कहाँ?